हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल माय DIY इलेक्ट्रॉनिक्स। आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं 200 वॉट DC टू AC कन्वर्टर की। यह 12 वोल्ट DC टू 220 वोल्ट AC कन्वर्टर है। इसमें 2 AC सॉकेट और डबल USB पोर्ट है। इस DC टू AC कन्वर्टर में रिवर्स बैटरी प्रोटेक्शन और ओवरलोड बैटरी प्रोटेक्शन अवेलेबल है। आज हम इस 200 वॉट कन्वर्टर को टेस्ट करेंगे। इस कन्वर्टर को चलाने के लिए सबसे पहले हम कन्वर्टर की वायर को 12 वोल्ट DC बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे और कन्वर्टर का स्विच ऑन करेंगे। इस DC टू AC कन्वर्टर का यूज हम LED बल्ब, LED फ्लड लाइट, मोबाइल चार्जर, लैपटॉप चार्जर, हॉट ग्लू गन, सोल्डरिंग आयरन जैसे कई सारे SMP बेस्ड डिवाइस चलाने में कर सकते हैं और यह हाई क्वालिटी का 200 वॉट DC टू AC कन्वर्टर है। गाइज, आप इस 200 वॉट DC टू AC कन्वर्टर को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से सबसे कम प्राइस में खरीद सकते हैं और इसी तरह की टेक एंड साइंस रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।